رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما اللهم إنا أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا سامعات عزیز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرا نام علما ہے اور میرا تعلق شہر رامپور سے ہے قرآن کے اس تجوید کے سفر میں آپ سب کا یہاں میں استقبال کرتی ہوں اور آپ سب کی میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ سب نے ہمارا اس نیک کام میں تعاون کیا اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسی طرح قرآن پر ثابت قدم رکھے تو آج کا جو ہمارا لیکچر ہے آج ہم بات کرنے والے ہیں امپورٹینس آف قرآن یا آپ کہہ سکتی ہیں کہ امپورٹینس آف تجوید یعنی قرآن کی تجوید کی کیا اہمیت ہے قرآن کو ہم کیوں تجوید کے ساتھ پڑھیں کیوں ہمیں پڑھنا چاہیے اور قرآن کے ہمارے اوپر یعنی مسلمانوں کے اوپر کیا حقوق ہیں کیا رائٹس ہیں ان سب کے بارے میں آج ہم انشاءاللہ بات کرنے والے ہیں تو جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ قرآن کریم جو ہے وہ کیا ہے اللہ تعالیٰ نے ہماری گائیڈنس کے لیے یا کہہ سکتے ہیں کہ ہماری ہدایت اور رہنمائی کے لیے یا راستہ دکھانے کے لیے نازل کیا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن کو سیکھیں اور دوسروں کو سکھائیں یعنی اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم بہترین لوگوں میں شامل ہو جائیں تو ہمیں کیا کرنا ہوگا ہمیں قرآن کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کرنا ہوگا ہمیں قرآن کو سیکھنا ہوگا اور ہمیں قرآن کو دوسروں تک پہنچانا ہوگا اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ قرآن کو دوسری کتابوں پر اسی طرح فضیلت حاصل ہے جیسے اللہ تعالیٰ کو اپنی مخلوق پر یعنی کیا ہوتا ہے کہ جیسے کہ آپ دیکھتی ہیں دنیا میں اللہ تعالیٰ نے کیا ہے بے شمار مخلوق جو ہیں وہ پیدا کی ہیں لیکن وہ سب کیا ہیں مخلوق ہیں اور خالق کون ہے خالق ہے اللہ تعالیٰ یعنی پیدا کرنے والا ایک اللہ تعالیٰ ہے تو جس طرح تمام مخلوقات پر ایک اللہ کو فضیلت حاصل ہے امپورٹنس حاصل ہے برتری حاصل ہے اسی طرح دنیا کی تمام کتابیں یعنی جتنی کتابیں لکھی جا چکی ہیں اور جتنی کتابیں آگے آنے والی ہیں ان تمام کتابوں میں قرآن کریم کو کیا ہے سب سے زیادہ اہمیت اور فضیلت حاصل ہے اور قیامت تک انشاءاللہ حاصل رہے گی کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ قرآن کو کیا ہے دوسری کتابوں پر برتری اور اہمیت حاصل ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ہے کہ قرآن کیا ہے قرآن شفاعت یعنی سفارش کرنے والا ہے اور اس کی سفارش قبول کی جائے گی اور کیا ہے ساتھ ساتھ قرآن کریم مخالفت کرنے والا بھی ہے اور اس کی مخالفت بھی سنی جائے گی تو جو اس کو اپنا امام یعنی اپنا لیڈر بنائے گا تو قرآن اس کو جنت میں لے جائے گا اور جو اس کو نظر انداز کرے گا تو وہ اس کو جہنم میں لے جائے گا تو اس حدیث کو ہم تھوڑا سا سمجھ لیتے ہیں یہاں رک کر اور بہت زیادہ ہمیں توجہ دلانے والی یہ حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ قرآن جو ہے وہ روز قیامت یا روز محشر کیا ہے اپنے پڑھنے والے کے لیے سفارش کرے گا آپ کو پتہ ہے کہ قیامت کا دن کتنا زیادہ بھاری اور سخت دن ہونے والا ہے تو اس وقت کیا ہوگا اگر ہم قرآن کریم کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط بنائے رکھتے ہیں قرآن کریم کے ہم حقوق ادا کرتے ہیں تو قرآن کریم جو ہے وہ ہمارے لیے قیامت کے روز اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سفارش کرے گا کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کو بخش دیجئے اور یہ بندہ جو ہے اس نے مجھے اپنا دوست بنائے رکھا دنیا میں تو اس طریقے سے یہ ہماری سفارش کرے گا قرآن کریم اگر ہم اس کے حق ادا کرتے ہیں اگر ہم اس کو اپنا لیڈر اپنا امام بناتے ہیں لیکن اس کا دوسرا پہلو بھی دیکھیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ یہ مخالفت کرنے والا بھی ہے یعنی دشمنی کرنے والا بھی ہے اور اس کی مخالفت بھی سنی جائے گی تو مخالفت یہ کن لوگوں کی کرے گا مخالفت قرآن کریم ان لوگوں کی کرے گا جو اس کو نظر انداز کرتے ہیں تو یہ قرآن کریم کیا ہے اس کو جہنم تک لے جائے گا
तो हमें इस हदीस से सबक हासिल करने की ज़रूरत है कि हम अपनी ज़िंदगियों का ज़रा जायज़ा लें कि कुरान करीम को हम कितना नज़रअंदाज करते हैं, कुरान करीम को हम कितने इसके हकूक़ हम अदा कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी में, या पूरे दिन में हम कितना टाइम कुरान करीम को दे रहे हैं। तो लिहाजा ज़रूरत इस बात की है कि हम कुरान की अहमियत को समझें और उसके जो हकूक़ हैं उनको अदा करने की कोशिश करें, ताकि ये हमारे लिए जन्नत में जाने का ज़रिया बने और हमें क्या है जहन्नुम की आग से महफूज कर दे। तो आइए देख लेते हैं कि कुरान करीम के हम पर क्या हकूक़ हैं। जब हमें पता होगा कि कुरान करीम के क्या राइट्स हैं जो हमें अदा करने हैं, तो हम उसको अच्छे तरीके से अदा करने की कोशिश करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले जो हमारे ऊपर कुरान करीम का हक फ़र्ज़ होता है वो है ईमान। ईमान, ईमान क्या है? ईमान ये है कि हम कुरान करीम पर इस बात का यकीन रखें कि ये क्या है, अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल करदा किताब है। यानी ये किसी इंसान का कलाम नहीं है, किसी जिन की बातें नहीं हैं, किसी शायर का कलाम नहीं है, किसी मजनू दीवाने पागल इंसान का कलाम नहीं है, बल्कि क्या है, ये अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल करदा कलाम है। और हमें क्या इस बात पे यकीन रखना है? हमें इस बात पर यकीन रखना है कि कुरान करीम जो किताब है, इसके एक एक हर्फ में सच्चाई है। इसके अंदर ना तो कोई कमी है, इसकी बातों में, इसके अहकामात में ना तो कोई शक की गुंजाइश है, बल्कि क्या है, ये मुकम्मल कलाम है, अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल करदा कलाम है और बिल्कुल सच्चा कलाम है। यानी इसमें जो बातें पिछली गुजर चुकी हैं, यानी हिस्ट्री अगर आप पढ़ेंगे कुरान की, तो उस पर भी हमें ईमान रखना है कि बिल्कुल सच्ची बातें हैं, और जो आगे आने वाली फ्यूचर की जो बातें हमें बताई गई हैं उस पर भी हमें ये ईमान रखना है कि वाकई ऐसा ही होने वाला है। तो ये तो रहा इसका ईमान, यानी कुरान करीम का पहला हक हमारे सामने क्या आया कि हमें कुरान करीम पर ईमान रखना है। दूसरा हक हमारे सामने है और वो है कुरान करीम की तिलावत करना। तो कुरान करीम की तिलावत का मतलब होता है कि एक के बाद एक आना, यानी पीछे पीछे चलना। तो कुरान करीम की तिलावत हम किस तरीके से करें और किस तरीके से इसका हम हक अदा करें? तो कुरान करीम की तिलावत के बारे में अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया है कि वरत्तिल कुरआना तरतीला, यानी कुरान को खूब ठहर ठहर कर पढ़ा जाए। कुरान की तिलावत इस तरीके से करी जाए कि जिस तरह उसके पढ़ने का हक है। आगे इंशाल्लाह और इस बात पे हम तफसील के साथ गौर फिक्र करेंगे। तीसरा हक देखिए कुरान करीम का, कुरान करीम का तीसरा हक मुसलमानों पर यह है या तमाम इंसानों पर यह है कि हम इसको गौर व फिक्र करें, यानी इसके तर्जुमे को समझें और इस पर इसकी तशरीह को जानें, इसके क्या अहकामात हैं, क्या ऑर्डर्स हैं, इन तमाम चीज़ों को हमें देखना होगा। तो और चौथा हक कुरान करीम का ये है कि जब हमें पता चल जाए कि कुरान करीम हमसे क्या मुतालबा करता है, कुरान करीम का तर्जुमा हम पढ़ें, उसको समझें, तो अब हमें क्या है चौथी चीज़ वो है अमल में लाना, यानी कुरान करीम पर अमल करना। जो जो हम समझते जाएं, सीखते जाएं, उसको हम अपनी जिंदगियों में नाफिज करते चले जाएं। और पांचवा हक ये है कुरान करीम का कि जब हमें मालूम हो जाए कि कुरान करीम क्या कहता है, कुरान करीम पर हम अमल भी करने लगें, तो अब हमारी जिम्मेदारी ये हो जाती है, पांचवा हक हमारे ऊपर ये आयद हो जाता है कि हम इसको दूसरों तक भी पहुंचाएं। जैसे कि इससे पहले मैंने आपके सामने भी एक हदीस पढ़ी थी कि तुम में से बेहतरीन लोग वो हैं जो कुरान को सीखें और दूसरों को सिखाएं। यानी जब आपको आपके पास नॉलेज हो तो आपकी जिम्मेदारी क्या बन जाती है कि आप दूसरों तक भी वो बात पहुंचाएं। तो इसी सिलसिले को, कुरान के इन हकों को अदा करने के लिए हमने अपना ये कुरान के तजवीद के साथ एक सफर शुरू किया है। तो यहाँ मैं बात करने वाली हूँ डीपली तिलावत, यानी दूसरा जो हक है हमारे ऊपर कुरान करीम का वो है तिलावत। तो देखिए, ईमान वो चीज़ हमारे ऊपर ज़रूरी हो जाती है, वो है कुरान करीम को तिलावत के साथ पढ़ना, यानी उसकी तिलावत करना और उसको अच्छे तरीके से पढ़ना। इसके बारे में हम कुछ अहादीस देख लेते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत की सबसे बेहतरीन इबादत कुरान पाक की तिलावत है। सामियात अजीज, गौर से सुनिए कि
क्या फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मेरी उम्मत की सबसे बेहतरीन इबादत कुरान पाक की तिलावत है। और फरमाया कि लोगों में सबसे ज्यादा इबादत गुजार वो है, लोगों में सबसे ज्यादा इबादत गुजार वो है जो सबसे ज्यादा कुरान पाक की तिलावत करने वाला हो। तो अगर हम चाहते हैं कि हम अल्लाह ताला के इबादत गुजार बंदे बन जाएं, उसके महबूब बंदे बन जाएं, तो हमें क्या करना होगा? हमें कुरान की तिलावत करनी होगी, कुरान को हमें पढ़ना होगा, उसके साथ हमें वक्त गुजारना होगा। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान के एक एक हर्फ पर 10-10 नेकियां मिलती हैं। यानी जब हम कुरान पाक को पढ़ने बैठते हैं और हम अरबिक जो अल्फाबेट्स हैं हमारे, अलिफ से लेकर या तक, तो उनसे मिलकर जो क्या है, ये पूरा कुरान लिखा गया है। तो जब हम इसको पढ़ते हैं कुरान करीम को, और एक अगर अल्फाबेट भी हम पढ़ते हैं, यानी एग्जांपल अगर मैं दूं आपको सूरह बकरा का, आप फर्स्ट एग्जांपल ले लीजिए, ये तो सूरह बकरा जो शुरू होती है वो कहाँ से होती है? हरूफ मुकत्तात यानी अलिफ लाम मीम, इस तरीके से सूरह बकरा हमारी शुरू होती है। तो अब हमने क्या किया, अलिफ लाम मीम, हमने क्या किया, तीन अल्फाबेट्स हमने पढ़े, तीन हरूफ हमने पढ़े। इस तरीके से क्या है, हमारे पास अलिफ कहने से 10 नेकियां इकट्ठी हो गई, लाम कहने से 20 नेकियां इकट्ठी हो गई, और मीम कहने से हमने 30 नेकियां कमा ली। यानी एक एक हर्फ पर क्या है, हमें 10-10 नेकियां मिल रही हैं। सुभान अल्लाह, ये अल्लाह ताला का कितना बड़ा एहसान है हमारे ऊपर कि अगर हम चाहते हैं कि हम अल्लाह ताला के इबादत गुजार बंदे बन जाएं, अपनी नेकियों में इजाफा कर लें, तो कुरान करीम की तिलावत इसका बेहतरीन जरिया है। इसी तरह एक और हदीस में आता है कि जो लोग कुरान की तिलावत और उसके पढ़ने पढ़ाने के लिए एक जगह जमा हो जाते हैं, तो अल्लाह ताला उन पर चैन और सुकून और अपनी रहमत नाजिल करता है और उनको अपने करीब कर लेता है। देखिए ये कितनी अच्छी अहादीस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमारे सामने आ रही हैं कि जो लोग कुरान की तिलावत के लिए, कुरान को पढ़ने के लिए, पढ़ाने के लिए एक जगह जमा हो जाते हैं, जैसे यहाँ आप और हम लोग जमा हैं कुरान करीम के लिए, हम यहाँ जमा हो रहे हैं उसकी तिलावत को सीखने के लिए, हम यहाँ जमा हो रहे हैं, तो ऐसे लोगों के लिए अल्लाह ताला ने इनाम क्या रखा है? अल्लाह ताला की तरफ से ऐलान ये है कि ऐसे लोगों पर अल्लाह ताला चैन और सुकून और अपनी रहमत नाजिल करता है और उस बंदे को अल्लाह ताला अपने करीब कर लेता है। सुभान अल्लाह, ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी इनामात है हमारे ऊपर कि हम क्या हैं, कुरान करीम के जरिए अल्लाह ताला के करीब होते चले जाएं। इसी तरह कुरान करीम में भी खुद अल्लाह ताला ने ईमान वालों की ये खूबी बयान की है कि यतलूनहु हक्का तिलावती, यतलूनहु हक्का तिलावती। जैसे आप स्क्रीन पर भी देख पा रही हैं कि आयत आपके सामने है, अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा यतलूनहु हक्का तिलावती उलाइका युमिनूना बिही वमन यकफुर बिही फउलाइका हुमुल खासिरून। तो देखिए यहाँ मैं छोटा सा टुकड़ा ले रही हूँ इस आयत का, यतलूनहु हक्का तिलावती, यानी वो लोग जो कुरान की तिलावत इस तरह से करते हैं जिस तरह उसकी तिलावत करने का हक है। तो अगर हम वाकई ईमान वाले हैं और कुरान की तिलावत का हक अदा करना चाहते हैं, तो हमें कुरान को तजवीद के साथ सीखना होगा, क्योंकि तजवीद को सीखे बगैर कुरान की तिलावत इस तरह से करना कि जिस तरह उसका तिलावत का हक है, ये नामुमकिन सी बात लगती है। तजवीद, अगर हम कुरान को तिलावत, कुरान की तिलावत अच्छे तरीके से करना चाहते हैं और उन ईमान वालों में शामिल होना चाहते हैं जो कुरान की तिलावत का हक अदा करते हैं, तो हमें तजवीद को सीखना जरूरी है। तो आइए देख लेते हैं कि तजवीद क्या है। तो सामियाते अजीज, तजवीद का मतलब होता है किसी चीज को उम्दा करना या किसी चीज को अच्छा करके पढ़ना। कुरान की इस्तिलाह में अगर आप देखेंगी तो इसकी डेफिनेशन ये होगी कि हर हर्फ को अपने मखारिज से तमाम खूबियों और कवायद का लिहाज रखते हुए कुरान को पढ़ना, यानी मखारिज और सिफात और तिलावत के जितने भी रूल्स होते हैं उनका ख्याल रखते हुए कुरान करीम को पढ़ना, या सिंपली आप कह सकती हैं कि तिलावत के जितने भी रूल्स हैं उनको फॉलो करते हुए कुरान को पढ़ना, ये तजवीद कहलाता है। तजवीद, तो तजवीद मर्तबा क्या है? तजवीद का मर्तबा ये है कि तजवीद का इल्म जो है वो तमाम उलूम से अफजल है,
यानी एक तरफ हम देखते हैं कि दुनिया में तमाम उलूम फैले हुए हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी या साइंस आप कह लें, या मुख्तलिफ जो जबानें हमारे सामने हैं, उर्दू, हिंदी, इंग्लिश और बहुत सी हमारे सामने नॉलेज है इस दुनिया में हम देखते हैं। तो अल्लाह ताला ने तजवीद का मर्तबा क्या रखा है कि दुनिया का तमाम इल्म एक तरफ और इल्म तजवीद एक तरफ, तमाम उलूम से अफजल, तमाम उलूम से बढ़कर है तजवीद का इल्म। तो ये हमारे लिए खुशनसीबी की बात है कि हमें यहाँ एक मौका मिल रहा है कि हम तजवीद को सीख सकें और उसको दूसरों को भी सिखा सकें। और याद रखिए कि तजवीद का हुक्म हमारे लिए ये है कि इतना तजवीद इल्म, मतलब तजवीद का इल्म सीखना हर मुसलमान पर फर्ज है जिससे वो कुरान को सही तरीके से पढ़ सके। यानी आप पर और मुझ पर ये कुरान करीम का हक है और अल्लाह ताला की तरफ से ये फर्ज है हमारे ऊपर कि हम इतनी तजवीद कम अज कम सीख लें कि हम जिससे कुरान करीम को सही तरीके से पढ़ सकें। तो कुरान करीम को हमें किस तरीके से पढ़ना है, मैंने आपके सामने कुरान करीम की सूरह मुजम्मिल की आयत तिलावत फरमाई और मैं दोबारा उसकी तिलावत फरमा रही हूँ कि वरत्तिलिल कुरआना तरतीला, कुरान करीम को हमें खूब ठहर ठहर कर सुकून के साथ पढ़ना है। जैसा कि आप सब जानती हैं कि अल्लाह ताला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान को 23 साल में नाजिल किया, तो थोड़ा थोड़ा करके यानी तरतीब के साथ नाजिल किया, एकदम तो नाजिल नहीं कर दिया ना, 23 साल के कुछ अरसे में हमारा जो कुरान करीम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब अथर पर नाजिल हुआ। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी यही हुक्म दिया गया था कि लोगों को तरतील के साथ पढ़ पढ़कर सुनाएं, यानी थोड़ा थोड़ा पढ़ पढ़कर आप सुनाएं। तो सामियात अजीज, मेरे प्यारे बहनों, हमें भी यही चाहिए कि हम कुरान को उसी तरह से पढ़ें जिस तरह से अल्लाह ताला ने और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया है। इसका फायदा ये होगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गौर से सुनिए, मैं आगे हदीस पढ़ने वाली हूँ, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन कुरान पढ़ने वाले से कहा जाएगा, कुरान को पढ़ता जा और जन्नत में चढ़ता जा, और ठहर ठहर कर पढ़ जैसा कि तू दुनिया में ठहर ठहर कर पढ़ता था, बस तेरा मर्तबा वही है जहां तू आखिरी आयत की तिलावत करे। सुभान अल्लाह। तो इससे हमें पता चला कि अगर हम दुनिया में कुरान करीम को ठहर ठहर कर पढ़ेंगे, तजवीद के साथ पढ़ेंगे, कुरान करीम के साथ इसकी तिलावत में अपना वक्त गुजारेंगे, तो क़यामत के दिन इंशाल्लाह हमें जन्नत नसीब होगी। और जन्नत में हमारे लिए इनाम ये होगा कि हम अगर ऊपर हमें हमसे ये कहा जाएगा कि कुरान करीम को पढ़ता जा और जन्नत में चढ़ता जा, आपको पता है ना कि जन्नत क्या है, ऊपर की तरफ जाती है, उसके दर्जात हैं। और अगर हम चाह और हम सबकी ये ख्वाहिश होती है कि हमें क्या होता है कि हमें क्या हो कि जन्नत का सबसे आला दर्जा मिले, अच्छे से अच्छा हमें पोजीशन मिले, तो उसके लिए हमें क्या होगा, कुरान करीम को पढ़ने वाले को, कुरान करीम के कारी को ये कहा जाएगा कि तू कुरान को पढ़ता जा और ऊपर चढ़ता जा, और तेरा ठिकाना जन्नत में वहां होगा जहाँ तू आखिरी आयत की तिलावत करेगा। तो अब जाहिर सी बात है कि ठहर ठहर कर पढ़ने में, तजवीद के साथ पढ़ने में वक्त भी ज्यादा लगेगा और कभी कभी आपको मुश्किल भी लगेगा, लेकिन आप लोगों को घबराना नहीं है, हमें घबराना नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया है कि वलकद यस्सरनल कुरआना लिज़्ज़िक्रि फहल मिन मुद्दकिर, कि कुरान करीम को क्या है, अल्लाह ताला ने आसान बना दिया है, नसीहत के लिए आसान बना दिया है। तो जब भी आपको मुश्किल लगे कि आपको कुरान करीम को सीखने में परेशानी आ रही है या मुश्किल है, तो आप हमेशा अल्लाह ताला के इस फरमान को याद रखिए कि अल्लाह ताला का फरमान है कि कुरान करीम को हमने आसान बना दिया है। तो हमें इस बात का ध्यान रखना है कि कुरान करीम को सीखना, समझना, इसकी तिलावत करना आसान है। और अगर आपको मुश्किल लगे तो फिर आप ये हदीस भी सुन लीजिए जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स मजीद को अटकता हुआ पढ़ता है, यानी उससे पढ़ना नहीं आता है, वो पढ़ने की कोशिश करता है और पढ़ते पढ़ते क्या है, अटक भी जाता है, परेशानियां उठाता है, तो उसको क्या है, दोहरा अज्र मिलता है, यानी डबल सवाब मिलता है। एक तो वो इंसान है जो कुरान करीम पढ़ता है और आसानी से पढ़ता चला जाता है, उसको परेशानी नहीं आ रही है, लेकिन कुछ लोग क्या है, उनको पढ़ने में परेशानी हो रही है,
और रूल्स याद करते हैं फिर भूल जाते हैं, इसी तरीके से तलफ़ुज़ है उनका वो सही नहीं है, उसको सही करने की कोशिश करते हैं। तो जो इसको सीखने की सिखाने की कोशिश में लगा रहता है तो अल्लाह ताला क्या कह रहा है कि उसके लिए डबल सवाब है, अटक भी रहा है वो लेकिन छोड़ नहीं रहा है उसको, उसको क्या है साबित कदम है कुरान करीम पे कि नहीं मुझे सीखना है। और सीखने की इस कोशिश में कभी उसको टाइम की भी प्रॉब्लम आ रही है, कभी क्या है उसकी ज़ुबान से सही अदा नहीं हो पा रहा है, लेकिन घर के भी काम है, लेकिन इन सब के बावजूद इंसान कोशिश कर रहा है। तो ऐसी कंडीशन में आप समझ लीजिए कि हमें डबल सवाब मिलने वाला है। तजवीद की अहमियत बताते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मल्लम यतगन्ना बिलकुरआनी फलैसा मिन्ना, कि जो शख्स कुरान को अच्छी आवाज में ना पढ़े वो हम में से नहीं, यानी उम्मत मुस्लिमा में से नहीं, उम्मत मुहम्मदिया में से नहीं। तो ये हमारे लिए कितनी बदबख्ती की बात है कि हम कुरान को अगर अच्छी आवाज में ना पढ़ें तो अल्लाह के रसूल का फरमान है कि वो हम में से नहीं, यानी उम्मत मुस्लिमा में से नहीं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साथ ये भी फरमाया कि अपनी आवाजों को कुरान के साथ खूबसूरत बनाओ। हमें से हर कोई चाहता है कि हमारी आवाज़ क्या है खूबसूरत हो, हमारी आवाज़ में अट्रैक्शन हो। तो अगर हम ये चाहते हैं कि हमारी आवाज़ें खूबसूरत बन जाएं तो हमें करना क्या होगा? हमें करना ये है कि हमें कुरान करीम की तिलावत करना होगी, और कुरान करीम की तिलावत के साथ अपनी आवाज़ों को हमें खूबसूरत बनाना होगा, अच्छा बनाना होगा। और इमाम शाफई का भी हमें एक कौल ये मिलता है कि अगर नमाज को तजवीद के साथ ना पढ़ा जाए तो नहीं होगी, यानी अगर हम तजवीद का ख्याल ना रखते हुए नमाज अदा करते हैं तो फिर ऐसी कंडीशन में इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह का कौल ये हमें मिलता है कि ऐसी कंडीशन में नमाज नहीं होगी। तो मेरी प्यारी बहनों, मेरी माओ, आप इन तमाम बातों से अंदाजा लगा सकती हैं कि तजवीद सीखना हमारे लिए कितना ज्यादा जरूरी है। तो आइए देख लेते हैं कि हम आम तौर पर जब कुरान करीम पढ़ने बैठते हैं, उसकी तिलावत करने बैठते हैं, तो हम किस तरह की गलतियां कर देते हैं और अनजाने में हमें इस बात का एहसास तक नहीं होता कि छोटी छोटी गलतियां करते वक्त हम कितनी ज्यादा गुनाह कमा लेते हैं। तो यहाँ मैं कुछ आपके सामने स्क्रीन पर शेयर करने वाली हूँ कि हम तिलावत की जो कुछ मिस्टेक्स हैं, यहाँ आप सबके सामने एग्जाम्पल मौजूद है कि कभी तो हम क्या करते हैं एराब की गलती कर देते हैं, यानी जबर जेर पेश की गलती कर देते हैं पढ़ने में। कभी हम क्या करते हैं मखारिज की गलती कर देते हैं, यानी एक हर्फ है अगर वो जबान से मान लीजिए अगर एक हर्फ है वो होठों से पढ़ा जाना है तो हम क्या करते हैं उसको सिर्फ जबान से अदा कर रहे हैं, उसमें होठों को हरकत नहीं दे रहे हैं। इसी तरीके से अगर हमारा कोई हर्फ है वो हलक से अदा होना है तो हम उसको क्या है मुंह के खाली हिस्से से अदा कर रहे हैं, तो ये कहलाती है मखारिज की गलती। इसी तरीके से हुरूफ की अदायगी में हम फर्क नहीं कर पाते हैं, जैसे कि अलिफ और हमजा में हम फर्क नहीं कर पाते हैं, आइन और खा में हम इस तरीके से जो मिलते जुलते लफ्ज होते हैं हमारे, मिलते जुलते लेटर्स होते हैं उनमें हम फर्क नहीं कर पाते हैं, तो ये भी एक भारी गलती हो जाती है। इसी तरीके से हम कवायद में गलतियां कर देते हैं, यानी हम अगर एक अलिफ भी हमने गलत पढ़ दिया या एक्स्ट्रा पढ़ दिया, अगर हमने या भी एक एक्स्ट्रा पढ़ दिया, अगर हमने वाओ भी एक एक्स्ट्रा या कम पढ़ दिया, तो फिर क्या होता है उससे मायने बदल जाते हैं, कुरान करीम के मायने जो होते हैं वो बदल जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहला जो लफ्ज है वह है अलहम्दू। हम सब जानते हैं कि जब हम सूरह फातिहा पढ़ते हैं तो सूरह फातिहा की स्टार्टिंग कहाँ से होती है, अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो अलहम्दू जो होता है कुरान करीम में जब आप देखेंगी तो बड़ी हा से लिखा होता है, ठीक है, बड़ी हा से अलहम्दू, और बड़ी हा जो होती है वो हलक के बीच वाले हिस्से से अदा होती है, हा अलहम्दू। इसका मतलब ये होता है कि अल्हम्दुलिल्लाह यानी सब तारीफ अल्लाह के लिए है, या सब शुक्रिया तमाम शुक्रिया अल्लाह के लिए है। तो अगर अल्हम्दू को हम क्या पढ़ दें, अल्हम्दू यानी छोटी हा से हम पढ़ दें या गोल चश्मी हा से हम पढ़ दें अल्हम्दू, तो इसका मायना क्या हो जाएगा, इसके मायने हो जाएंगे कि नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह, सब धुआं अल्लाह के लिए है। आप देख रही हैं कि एक हा में फर्क कर देने से कितना मायने बदल गए कुरान करीम के। कहां तो हम कुरान करीम को पढ़ने बैठे हैं और हम चाहते हैं कि हमें एक एक हर्फ पर 10 नेकियां मिलें और अल्लाह ताला हमसे राजी हो जाए, अपने करीब कर ले, अपनी रहमत नाजिल करे, लेकिन जब हम कुरान करीम को पढ़ने बैठ रहे हैं तो हम इतनी ज्यादा गलतियां कर रहे हैं। तो इस कंडीशन में आप खुद सोचिए कि हमें सवाब मिलेगा या हमें अजाब मिलेगा, हमें नेकियां मिलेंगी या फिर क्या हमारी खताएं लिखी जाएंगी।
तो दूसरा एग्जाम्पल आप देख लीजिए कि दूसरा एग्जाम्पल सूरह फातिहा में हम पढ़ते हैं अनअमता अलैहिम, अनअमता इसका मतलब होता है कि जिन पर तूने इनाम किया, यानी अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें उन लोगों का रास्ता दिखा जिन पर तूने इनाम किया, जिनसे तू राजी हो गया। अगर हम अनअमता को अनअमतु पढ़ दें, नॉर्मली होता है जल्दी जल्दी हम लोग पढ़ते जाते हैं, जबर जेर पेश का हम ध्यान ही नहीं रख पाते हैं, अनअमतु पढ़ दें तो इसका मतलब बिल्कुल बदल जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा कि या अल्लाह मुझे उन लोगों का रास्ता दिखा जिन पर मैंने इनाम किया। तो आप सोचिए कि हम हमारी क्या हैसियत है कि हम किसी पर इनाम कर सकें। अल्लाह ताला कह रहा है कि मैंने इनाम किया और हमने पेश लगा कर क्या कह दिया कि मैंने इनाम किया। इसी तरीके से और भी बहुत से एग्जाम्पल आप कुरान करीम में जब आप देखेंगी तो आपको मिल जाएंगे। यहाँ देखिए जैसे क्या होता है, हम सूरह नस्र पढ़ते हैं इज़ा जा नस्रुल्लाहि वल फतह, तो उसमें क्या है नस्र लफ्ज आया है नून स्वाद रा नस्र, इसका मतलब होता है मदद। अगर हम नस्र को यानी सीन के साथ पढ़ दें, स्वाद ना पढ़ के सीन के साथ पढ़ दें नस्र, बहुत माइनर सा, बहुत कम इसमें डिफरेंस होता है सीन और स्वाद में, तो नस्र और स्वाद के साथ इसका मतलब होता है मदद। और अगर हम सीन के साथ पढ़ दें तो इसका मतलब हो जाएगा गिद्ध, गिद्ध एक परिंदा है आप सब जानती हैं। तो देखिए कहाँ से कहाँ मायने बदल गए इसके। इसी तरीके से और भी एग्जाम्पल हैं, जैसे मान लीजिए हम कहते हैं अल्लाहु अकबर, अकबर का मतलब होता है बड़ा, ठीक है, अल्लाहु अकबर अल्लाह सबसे बड़ा। अगर हम इसमें क्या कर दें एक अलिफ एक्स्ट्रा लगा दें, हम कह दें अल्लाहु अकबर, पता भी नहीं चला अगर हम जल्दी जल्दी इसको पढ़ जाए तो, अकबर एक अलिफ ही तो हमने एक्स्ट्रा लगाया है, लेकिन इसका मतलब इतना ज्यादा बदल जाएगा कि मैं इसको अपनी जुबान पे लाते हुए भी अल्लाह के गजब से डर रही हूँ। तो ऐसे आप पांचवा एग्जाम्पल देख लीजिए आपके, अल्लाह ताला का जो नाम है गफूर यानी माफ करने वाला, तो कुरान करीम में आप देखेंगी जगह जगह आया है लगफूर लगफूर, यकीनन माफ करने वाला, यकीनन माफ करने वाला, लाम सबर ला जो होता है इसका मतलब होता है यकीनन बेशक। अगर हम क्या कर दें इसको लाम अलिफ जबर ला पढ़ दें, लगफूर लगफूर लागफूर, एक अलिफ ही तो हमने एक्स्ट्रा लगाया है, लेकिन इसके मायने बिल्कुल बदल जाएंगे। लाम अलिफ जबर ला का मतलब होता है नहीं, ये नेगेटिव के लिए आता है, तो इसका मतलब हो जाएगा कि नहीं माफ करने वाला। तो इससे आप अंदाजा लगा सकती होंगी इन एग्जाम्पल से कि हम कितना ज्यादा कुरान करीम को पढ़ते वक्त गलतियां कर देते हैं। तो आप सबको मैं ये बताना चाहती हूँ कि कुरान करीम को तजवीद के साथ पढ़ना हमारे लिए बेहद जरूरी है, और कुरान करीम का तजवीद का हम सफर शुरू करने वाले हैं अल्हम्दुलिल्लाह। एक क्लास हमारी पहले से चल रही है, वो मंडे टू थर्सडे हमारी चलती है 9:45 PM, और सेकंड बैच हम यहाँ आज से स्टार्ट कर रहे हैं और सेकंड बैच की टाइमिंग है 3 PM। ये इंशाल्लाह सैटरडे और संडे दो दिन क्लास रहेगी, और आप सबसे मैं गुजारिश करूंगी कि आप सब इस क्लास में हमारे साथ रहें और कुरान के इस तजवीद के सफर में हमारा साथ दें। और दुआ पढ़ लीजिए, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अल ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम बिरहमतिका या अरहमर रहीमीन, आमीन या रब्बल आलमीन। ताकि लोग अपने आप को अनम्यूट कर सकें, टाइम मैंने आपको बता दिया।